हेलो गाइज, कैसे हो आप सब। राजू मोबाइल ट्रिक में आप लोगों का स्वागत है। आज मेरे पास एक टीवी आया है वेस्टर्न का, जिसमें प्रॉब्लम है कि इसको लाइट देने के बाद टिक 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 का आवाज़ आता है। इसका इंडिकेटर भी नहीं चलता है और इसमें टिक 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 करके आवाज़ सुनाई देता है। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट, देखते हैं आगे इसमें प्रॉब्लम क्या है और इसका सोल्यूशन क्या है। ओके, चलिए मैंने बैक ढक्कन इसका खोल लिया है। अब देखते हैं इसके प्रॉब्लम क्या है। फिर इसका पहले जैक हटा लेते हैं। अगर आप सब नए हैं तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। पहले देखते हैं इसका हॉरिजॉन्टल आउटपुट में इसका एसटीआर जो है वो शॉर्ट है या नहीं है। अभी तो शॉर्ट दिखाई दे रहा है। ये हॉरिजॉन्टल जो है 2499 ये शॉर्ट दिख रहा है। चलिए पहले इसको ओपन करते हैं, फिर उसको चेक करते हैं कि ये शॉर्ट है या नहीं है। उसके बाद आगे का प्रोसेस करते हैं। भाई गाना तो अभी नहीं भरा था, अभी तो नहीं भराएगा। हाँ, अभी नहीं भराएगा। है ना, एक आधा घंटा में, एक आधा घंटा में है ना। निकल जाए यार। इसका नंबर है D2499। अब इसको थोड़ा देखते हैं इसका इसको शॉर्ट है या नहीं है। इसको चेक कर लेते हैं पहले। शायद आप लोगों को नंबर इसमें दिखाई नहीं दे रहा होगा। कैमरे को जूम किया फिर भी इसका बल्ब होता है बहुत, इसकी वजह से दिखाई नहीं देता। देखिए इसमें 2499 ही है। अब इसको चेक करके देखते हैं कि इसका ये शॉर्ट है या नहीं है, क्योंकि बोर्ड में तो शॉर्ट बता रहा था ये।
क्या ये शॉर्ट ही है? अभी मेरे पास तो 2499 नहीं है, मैं इसमें लगाऊंगा 1803। इसके जगह पे 1803 आप लगा सकते हो। ये हॉरिजॉन्टल आउटपुट है, जहाँ पे 1803 लग सकता है। ये चाइना पीसीबी है। अभी इसका वोल्टेज चेक करके देखते हैं कि मेरा 110 वोल्ट बन रहा है या नहीं बन रहा। 130 ये ठीक है, 22 ठीक है, 12 वोल्ट भी आ रहा है, 15 वोल्ट भी आ रहा है। इसका मतलब 100% वो शॉर्ट था, जिसके वजह से वोल्टेज सप्लाई ड्रॉप हो रहा था और टिक टिक की आवाज़ सुनाई दे रहा था। अब मैं लगाऊंगा इसमें 1803 का। उसके बाद लगा के देखते हैं कि इसमें प्रॉब्लम क्या है, सॉल्यूशन हुआ कि नहीं हुआ। वीडियो में बने रहिए आप, क्योंकि मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, कमेंट एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये नंबर है, देख लीजिए आप, 1803 है। इसको अब हम इसमें इंस्टॉल करते हैं, फिर देखते हैं क्या टीवी मेरा ऑन होता है या नहीं होता है। इसको अच्छे से क्लीन कर ले ताकि कोई फ्रेम टच ना हो। साफ रहेगा तो अच्छा रहेगा। चलिए आप एक बार सप्लाई दे के देख लेते हैं इसका, कि इसका सारा वोल्टेज जो आता है वो सही है या नहीं है। वोल्टेज अगर सही होगा तो बाकी टीवी ऑन हो जाएगा। मीटर को आप 120 पे 200 पे सेट करें। डीसी सप्लाई 109 वोल्ट, 109 वोल्ट आ रही है। इसका मतलब टीवी मेरा स्टार्ट हो गया है। 109 वोल्ट ठीक है। यहाँ पे सप्लाई नहीं मिलेगा आपको, काहे कि टीवी अभी ऑन हो गया। यहाँ पे फ्लक्चुएट करता है सप्लाई जो भी है, ये अप डाउन करता है। ज़्यादा सप्लाई इसमें शो नहीं करेगा आपको। तो यहाँ पे देख लेते हैं कि सप्लाई 110 109 के आसपास आ ही रहता। तो चलिए एक बार टीवी के स्क्रीन पर देखते हैं कि मेरा टीवी ऑन हुआ या नहीं हुआ। टीवी को मूव कर लेते हैं थोड़ा, देखते हैं कि सब ये टीवी ऑन हुआ या नहीं हुआ। उसके बाद हम आगे बताते हैं आपको कि क्या प्रॉब्लम सॉल्व हुआ या नहीं हुआ।
कैमरा थोड़ा नीचे थोड़ा एडजस्ट कर ले। देखिए 100% सॉल्व हो गया। ये हॉरिजॉन्टल आउटपुट जो था STR, जिसके वजह से ये प्रॉब्लम था 2499, उसके जगह पे मैंने 1803 लगाए। मेरा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। एक बार ऑफ करके फिर से ऑन करके आप लोगों को दिखाता हूँ। क्या मेरा प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो गया। तो जब भी ये ज़्यादातर प्रॉब्लम जो होता है, ये टिक टिक का आवाज़ जो आता है, वो अगर हॉरिजॉन्टल आउटपुट अगर ट्रांजिस्टर